श्री भैरव दिव्य शक्ति पर स्वागत है। मैं सत्येंद्र मिश्रा। अगर आप बराबर सर्दी, जुकाम, खांसी, अस्थमा और सांस फूलने की बीमारी से परेशान हैं या मानसिक समस्या, मन की समस्या, नींद की समस्या, टेंशन, गुस्सा, घबराहट, मन की बेचैनी, मन की उदासी, थायराइड, एलर्जी से परेशान हैं, तो दवा के साथ साथ इस अचूक उपाय को करें। आपकी जो भी समस्या परेशानी होगी दूर हो जाएगी। किसी सोमवार से शुरू करके 11 या 21 सोमवार करें। गाय के दूध में जल मिलाकर शिवलिंग पर चढ़ाएं और वहीं पर कहीं बैठकर ओम सोम सोमाय नमः, ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र का 10-15 मिनट धीरे धीरे बोलकर जप करें और रात में 9 बजे के बाद चंद्रमा को जल अर्पित करें। भोजन सात्विक करें। जो भी समस्या परेशानी होगी धीरे धीरे दूर हो जाएगी। श्री भैरव जी कल्याण मंगल करें। धन्यवाद।